मम्मी बाहर बारिश हो रही है, आप यहाँ बैठी हो। अच्छा तो बाहर बारिश हो रही है, चलो कुछ चटपटा बना कर ले आओ, दोनों लोग खाएंगे बारिश में। ओके मम्मी। मुश्किल अश्कों को छुपाना लगता है, मुश्किल अश्कों को चलो मैं बाहर खाए चलते। अभी इतनी देर लगे हम बाहर बारिश बंद हो गई। दिल दीवाना चलो यहीं खा लो। पल भर